गुड मॉर्निंग। अभी हम पहुंचने वाले हैं रायसेन फोर्ट और किला बिल्कुल सामने दिख ही रहा है। और सुबह 4:30 बजे राइड शुरू करके अभी करीब करीब 6:30 बज रहे हैं एंड इट्स अराउंड 45 किलोमीटर सो फार। एंड आधा पौन घंटा हम लोग स्पेंड करेंगे फोर्ट पे, देन वी विल बी गोइंग बैक टू भोपाल। टारगेट ये है कि ज़्यादा धूप में राइड ना करनी पड़े और 9:30-10 बजे तक हम पहुंच जाएं। सो यू कैन सी द अदर राइडर्स। फोर्ट इज देयर यहाँ पे। हम सब लोग पहुंच गए हैं, बाकी लोग नीचे हैं और मैं ऊपर क्लाइंब करके जा रहा हूं क्योंकि स्टेयर्स है पूरे फोर्ट पर, तो साइकिल पैदल ही लेके जानी पड़ रही है और कई जगह पे उठानी भी पड़ रही है। तो ऐसा है, देख सकते हो सीढ़ियाँ। सनराइज़ बहुत पहले हो चुका है और धूप बढ़े उससे पहले हम लोग यहाँ से वाइंड अप करके निकलेंगे। तो यही है अपडेट्स। सो दिस इज रायसेन फोर्ट। That is the fort actually. I'm on the way. Just few more minutes and I'll be there.
So this is it, guys. This is Raisen Fort. ये क्या लगा इसमें? हाँ, क्या लगा? कैमरा। किलोमीटर बता दे। हाँ, so these are the ruins of the fort. Finally, I'm here. कैमरा भी लगा दिया हाँ,
So this is Raisen city. व्यू तो इधर से ही है। मैं तो पूरा घूम लिया भाई। अंदर अंदर वो पिलर्स और कॉलम हैं, बस व्यू यहाँ से मिल जाएगा सिटी का। हाँ गया ना साइड। अबे ये रास्ता बना तो है, वहाँ नहीं गया। वो तो फिर बाहर ही निकल जाओगे। वहाँ नहीं गया अभी। चलो वहाँ गए तो फिर रुक ही जाओगे तुम। वहाँ जाके तुम्हारी और कहीं घूमने की इच्छा खत्म हो जाएगी। हाँ तो ठीक है, फिर लौट चलेंगे। इससे अच्छा क्या होगा? पहले तो घूम जाते थे। फोटो कौन खींचेगा? फिर यहाँ के बाद निकलते हैं वापस, है ना? कर दिया। चलो चलो चलो। साइकिल ले जा भाई, क्यों मेहनत कर रहा है? क्या हो गया? कहाँ गया? आने तो दो आगे। बस यहीं से लेफ्ट साइड है ही आगे। ब्रेक मत लगाना अगर एक बार उतार लो तो। मजा आने वाला है। अरे बैठ रहे भाई आगे। वहां से उतारे खड़े पे। हाँ मतलब ये नहीं आएंगे, बम्प्स नहीं आएंगे। पहले कोई और कितनी मिल रही कि मोबाइल गिरेगा? हाँ ना। आगे कोई और चल करें स्टार्ट मैं करूँ? हाँ पहले आपको
सीधा अभी तक का स्टीप होगा ये वैसे ऑफ रोड में। ये स्टीप यार तुम इसको बॉटल फंसा लो इधर, होल्डर में मेरी वाली निकल रही है बार बार। अब तो सीढ़ियाँ ही हैं। वन स्टैंड अरे यार करना उनका, क्या? वेट करना उनका। हाँ आ जाने चल। क्या हो गया? सबकी गाड़ी आवाज कर रही है। ये रास्ता कहाँ जाता है? ये तो लग रहा है जैसे ट्रक वाले नहीं होते जो हॉर्न। जान निकल गई। आ गए तुम, चलो चलो। हाँ मेरी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी। ब्रेक पकड़ के चलाओ आराम से, कोई जल्दी नहीं है।
आईफोन ऑडियो के साथ चाहिए मेरे को। खतरनाक भाई, ये वाली तो गजब ही है। क्या झरना है क्या इधर? आवाज़ कैसी आ रही है पानी की? क्या आ रही है आवाज़? मुझे लगा पानी की है। हाँ बन रहा है। ऑसम। यहाँ से भी सीढ़ियाँ हैं क्या? आई डोंट नो, देख तो कुछ नहीं है, तो लगती सीढ़ी नहीं। यहाँ से ऐसा लगा कि सीढ़ियाँ नहीं है, पत्थर है पूरा और स्टीप है, बढ़िया स्टीप है। चल तो सकते हैं, चल सकते हैं। देख ऐसा है ना कि आगे रुकने के लिए
इधर गेट पे शानदार फोटो आएंगी, पीछे पलट के देखो व्यू। क्या कहते हो? एक एक सोलो। हाँ ना, हाँ। ट्रैवलर्स नोमैड। साइकिल से आए 33-35। आप लोग कहाँ से? भोपाल। बढ़िया है यार। अरे भाई ये वाला हैंडल पहले अंदर लेकर आ। ये वाला? हाँ, ये अंदर नहीं आएगा। कैसे नहीं आएगा? कब आएगा? अब वहाँ से साइकिल एक मिनट रुक जा। हाँ टेढ़ी कर, जल्दी टेढ़ी कर ले। हाँ बस, शाबाश, सीख गया सीख गया। ऐसा ब्रेक मत लगा, ये ऐसे लगा। हाथ से नहीं, ग्रीस के हैं मानते, गोबर के नहीं है। अब गेट लगा राजा। किडनैप करना था इस पे मैं अपने घर का ताला लगा और यहीं बैठ गया, फिर टिकट लेगा लोगों से। नीचे पैडल पैडल सही कर। तेरा पैर पहले एक इस साइड वाला पैडल लगा। जी बात। तेरे में तो ब्रेक भाई चला के यार, ऐसे कैसे? यहाँ से नहीं चलानी भाई, यहाँ से देखो कितनी स्पीड है। यही तो मजा है। नहीं, सीट नीचे करनी पड़ेगी। तो मक्खन जैसी रोड है यार अब तो। ओ गजब। निकलो निकलो। अब तुम लोग तो निकल जाओगे पीछे, रिकॉर्डिंग होगी कैसे?